तो एक चीज बताए, हम लोग जो कंस्ट्रक्शन साइड में जो बिल्डिंग का स्लैब बना रहा है, इसमें क्या क्या चेक करना है? देखो दोस्तों, कोई भी कंस्ट्रक्शन साइट पे आप लोग काम कर रहे हो, आज ए सेफ्टी ऑफिसर आपको ये चेक करना है, जितना भी एज है एज प्रोटेक्शन होना चाहिए, हर एज में हैंडरेल होना चाहिए, जो भी लिफ्ट साइड पे है उस क्लोज होना चाहिए, जो भी कटआउट वगैरह है वो क्लोज होना चाहिए। और खास तरह के दोस्तों ये आपको ध्यान देना है, जो भी स्लैब में आप लोग काम कर रहे हो वो स्लैब में हाउस कीपिंग होना है, कोई भी सामान इधर उधर पड़ा नहीं रहना चाहिए। अगर इनकेस अगर कुछ इमरजेंसी होगा, सामान इधर उधर पड़ा रहेगा तो भागने के लिए आपको दिक्कत हो जाएगा। तो हर जगह पे आप जो जगह पे काम कर रहे हो हर जगह पे हाउस कीपिंग रखना है और साफ सफाई रख के काम करना है। थैंक यू।